today's lecture, we will discuss about 8085 microprocessor architecture and assembly language programming. Now, what we will discuss in this microprocessor 8085? If we move back in the history, in 1970s, this all started happening. That the new technology was developing, and we were moving from discrete electronics to the integrated electronics. And here we want a single IC. The aim in the 70s was to make a single IC which can perform multiple functions. And these multiple functions can be of mathematical and logical natures. That it can multiply, it can add, it can manipulate the things, it can code, it can decode the things. So then first in 1970s, a 4-bit Intel succeeded to make a 4-bit microprocessor. Then later on, they developed 8-bit microprocessor 8080, and after that they developed a refined version of this microprocessor 8085. Then 8086 comes. So in between these 8085 and 8086, there is a huge difference, a big difference, a clear-cut difference is there. The difference is that 8085 is 8-bit microprocessor and 8086 is 16-bit microprocessor. The entire thing has been changed, and after that, today we will have i9 and so many types of the processor, but still we teach 8085. Why? The reason is that 8085 has changed its use, and now we use it for most of the industrial applications, and we have converted this 8085 into the microcontrollers. Because from here onwards, in the development of the computer, now the demand has started changing. Somebody was saying that I need a very small computational power and very small memory is there, okay, for a simple function. So why to use a high quality processor, a supercomputer for such a small applications? So there, according to the applications, we have modified the things. What we have done, that we have made a dedicatedly computers for performing the dedicated functions. Jo ghar ka computer hota hai, ye bhi koi dedicated computation power nahi hai. Because most of the people, when they select the computer, they choose a very high configuration. But really what they need, until unless they are going for the high speed games, they don't need the high computational power. The people generally type on it, people generally made the Excel sheets, they simply use Microsoft's. So they don't need such a large computational power, but still we take it because most of the software don't run. And these are the company policies to extract money from the customers. So, but still, this 8085 is very important. Why? Because most of the microcontrollers has been designed through this 8085. Also, it has a very simple architecture. Also, it is very easy to understand. Also, it is very familiar, like Maruti 800 car. Everywhere you will get mechanic. So same thing, that everybody knows 8085 if he is an electronics engineer. So something like that. That's why this 8085 is the most popular microprocessor still using. Now what we will study about this 8085, we will study its architecture. We will study its addressing mode, that how we will address the data. Addressing mode means access the data from the memory.
and instruction sets. What instructions we have made or the engineers have made inside it. Then what are the interrupts and peripherals. Peripherals means to interact with the outsiders. Okay. And most of the literature I have taken is from R.S. Gaonkar, a very popular book of microprocessor architecture. So now, in basic concept of the microprocessor, first is the microcomputer. So what is a microcomputer? So a computer with a microprocessor as its CPU is microcomputer. And what it needs, it is basically a complete system. Complete system means that it has memory. And you all know that a computer has two types of the memory, RAM and ROM. Okay, so RAM is there also to store. For permanent storage, we use hard disk. Input, output. So the memory is RAM, but what is input, output? This keyboard is input, output. Keyboard is basically the input. The printer is output. The hard disk inside the microcomputer is also output. So that means we also attach many devices to our computer. Okay. Now, the next is the microprocessor. What microprocessor contains? A single silicon chip. It has ALU, arithmetic and logical units. Then some registers. Registers means a very small portion of the memory. Okay. So that immediately we can process the data in microprocessor itself. We don't need to access all the time to the memory. Okay. Then the control units is also there so that all functions can be controlled. Then the third category is microcontroller. So microcontroller is again a silicon chip, but what it includes? It includes microprocessor, it includes memory, it includes input output in a single package. Now, if you look at the microcomputers and microcontrollers, so nowadays the microprocessor is almost microprocessor is available in microcomputers as well as in microcontrollers. But the difference is in the processing speed and processing capabilities. In microcontrollers, we don't need high computational power. Rather, we need more interfacing with the input output. Okay. जैसे Raspberry Pi जो microcontroller है latest, वो सबसे अच्छा है interfacing के लिए. Microcomputers में computational power बढ़ती गई और microcomputers को हमने अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड कर लिया. जैसे डिजिटल सिग्नल प्रोसेसिंग के लिए अलग चाहिए हमें. कोई अगर ऐसा है, ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें कि हमें, जैसे गेम खेलते हैं हम कंप्यूटर पर, तो गेम में हमें क्या चाहिए कि बहुत तेज स्पीड चाहिए. जितनी तेज स्पीड होगी, जितनी तेज कंप्यूटेशनल पावर होगी, उतनी ज्यादा फीचर्स हमारा जो गेम खेलने वाला है वो साइमल्टेनियसली कर पाएगा. ओके, तो ये तीनों चीजों में डिफरेंस है. अब बेसिकली नाउडेज माइक्रोप्रोसेसर इज ऑलमोस्ट आइदर कन्वर्टेड इनटू द माइक्रोकंट्रोलर और इट कन्वर्टेड इनटू द हाई स्पीड माइक्रोप्रोसेसर. नाउ इन द नेक्स्ट स्लाइड, व्हाट इज माइक्रोप्रोसेसर नाउ? सो इनिशियली इट वाज ए कॉम्बिनेशन ऑफ माइक्रो एंड प्रोसेसर. सो Micro is taken from microchip invented in early 1970s. In this, components that made up the processor were now placed on a single piece of silicon and the size becomes very small. And so we called it micro. Processor means to perform some functions. Okay. Now, definition of microprocessor. This is very important. The microprocessor is a programmable device and takes in numbers, performs on them arithmetic or logical operations according to the program stored in memory, and then produces others numbers as a result.
So what is the meaning of programmable device? Programmable device is that device which can be changed. Which can be changed. Like a foldable chair. A foldable chair can be, we can call it a programmable, because according to our height, according to our size, we can sit on a foldable chair. The same thing happens here. According to the program, we can change the things. So we can program it according to our applications. Takes in number, it always takes in numbers. It doesn't understand any language, neither Hindi, nor English, nor French, nor Japanese, nothing. It only takes numbers. Numbers bhi kaun se leta hai? Binary numbers leta hai. Ya to ye 0 lega ya ye 1 lega. 0 matlab humne off kar diya. 1 means humne on kar diya. That's why digital becomes popular. Kya? Two states, one is on, another is off. Either closed or open. So it always takes either 0 or 1. Hum padhne mein, likhne mein, kuch bhi karne mein, kitne numbers use kare. Lekin microprocessor will always take binary numbers. Then what it will do? It will do arithmetic or logical operations. So microprocessor basically will do arithmetic or logical operations. But if you see another application can be that, can you watch movie on a computer? Yes. So what is happening in the movie? So in movie, we are not performing any arithmetic or logical operations. Rather, what we are doing, we have stored data at some place and then we are displaying over there. So there, the use of microprocessor is almost, we can say, negligible. So the microprocessor is made only for the arithmetic or logical operations. And then what it will do? And how it will do? It cannot do anything instantaneously. But whatever you want to perform, first you have to store it into its memory. So first you will store the functions, the program in the memory, and it will take one by one instructions from the memory, and then it program is stored in the memory. The program is stored in the memory will also be in numbers, and then it will take one by one, and whatever functions you have written in that program, it will perform, and then it will produce the results again in the numbers, and then it will give it to either memory or to some display or something. Okay, so it is the definition of the microprocessor. Now here in this picture, you can see that to perform all these operations, what a microprocessor need. So this is a microprocessor based system. So here you need input and output. Because ultimately, this computer, this microprocessor is made for the use by the humans. For humans applications. So definitely it should receive inputs and it should provide outputs. Okay. Here you can see two lines. One you can see single-sided. This single-sided line is called as address bus. Address bus means to point out that which input I have to take. Jaise do bade popular input hain. Ek keyboard hai aur ek hamara माउस है. तो अगर हमें पता नहीं चलता, लेकिन माइक्रोप्रोसेसर जैसे ही हम कीबोर्ड को या माउस को, जैसे मैं इस माउस को अब मूव कर रहा हूं, तो माउस को मूव करते ही ये माइक्रोप्रोसेसर माउस का जो एड्रेस है, ठीक है, उसको आइडेंटिफाई करेगा और कहेगा कि अब माउस जो भी चाहे वो डेटा भेज सकता है. ठीक, जब मैं कीबोर्ड पर कुछ भी टाइप करना चाहूंगा, ठीक है, तो ये यहां से कीबोर्ड को सिलेक्ट करेगा, और जब ये कीबोर्ड को सेलेक्ट कर लेगा तब डेटा का ट्रांसफर होगा कीबोर्ड से अंदर या प्रिंटर से अंदर. ओके, सो दिस इज कॉल्ड एज द डेटा बस टू ट्रांसफर द डेटा, एंड दिस इज कॉल्ड एड्रेस बस टू आइडेंटिफाई दैट फ्रॉम वेयर वी हैव टू टेक द डेटा.
Okay, so this is input output. The same thing is with the memory. We have 2-3 types of the memory. RAM is there. So one is the address bus. Address bus is to identify that from which location of the memory we have to take the data. And the, another is the data bus. Data bus means that we have to receive the data. Okay. We have to receive the data. Now, inside the microprocessor, again, we can see that again, three portions, ALU, register array, and control. Control for all these processes. Okay, we need control. ये जितनी भी प्रोसेस हैं इन सबको करने के लिए हमें कंट्रोल की जरूरत पड़ेगी. तो कंट्रोल सिग्नल्स के लिए एक डेडिकेटेड इनपुट होता है. इसके अलावा कंप्यूटेशनल पावर के लिए अर्थमेटिक और लॉजिकल ऑपरेशंस, जिसमें एडर बना होगा, मल्टीप्लिकेशन वाला पोर्शन होगा, सब्ट्रैक्शन वाला पोर्शन होगा, लॉजिकल ऑपरेशंस होंगे, ये सब बने हुए होंगे. इसके अलावा हमें कई बार टेम्परेरी डेटा यूज करना होगा. तो टेम्परेरी डेटा जब भी यूज करेंगे उसके लिए हम रजिस्टर एरे बना करके रखते हैं कि हम उन रजिस्टर एरे में डेटा को स्टोर कर सकें. माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड सिस्टम भी दुनिया में जितने सिस्टम एग्जिस्ट करते हैं उन्हीं की तरह हैं, है ना, उन्हीं की तरह हैं, क्योंकि हर सिस्टम में ये सब कंपोनेंट होने चाहिए. कि माइक्रो प्रोसेसर क्या कर रहा है भाई, लॉजिकल बात कर रहा है, कैलकुलेशंस कर रहा है. रजिस्टर एरे मींस देयर इज सम स्पेस इज देयर एंड कंट्रोल इज देयर. सो एवरी सिस्टम हैज ऑल दीज थिंग्स. So now, what is memory? So memory stores information such as instructions and data in binary format. So everything in the microprocessor, in the memory, will always be in zeros or one. It provides the information to the microprocessor whenever it is needed. जब भी जरूरत होगी किसी भी सूचना की, किसी भी डेटा की, तो microprocessor इसको ले सकता है. Usually, there is a memory subsystem in the microprocessor-based system. This subsystem includes the register inside the microprocessor. Register inside the microprocessor kya hai? है ना? कि data को थोड़ा सा रखने के लिए, है ना? ताकि हम easily access कर सकें, ये registers हम कुछ बिल्कुल microprocessor के अंदर ही बना देते हैं. क्योंकि जब भी हम डेटा को ट्रांसफर करेंगे फ्रॉम माइक्रोप्रोसेसर टू द मेमोरी, इट विल कंज्यूम मोर टाइम. सो वी वांट टू सेव दैट टाइम. टू सेव दैट टाइम वी ऑल द टाइम कीप सम समथिंग इनसाइड द माइक्रोप्रोसेसर रजिस्टर. जैसे कई बार आप देखिए कि अब तो सिस्टम बहुत अपडेट हो गए हैं. अब इसको जो रजिस्टर्स को हम एक नया नाम देते हैं, एंड दैट इज कॉल्ड एज कैश मेमोरी, CACHE, कैश मेमोरी. तो अब जितने भी सिस्टम आ रहे हैं उनके पास 4 किलोबाइट या 8 किलोबाइट, 16 किलोबाइट की कैश मेमोरी है. व्हाट इज दिस कैश मेमोरी? की सपोज करिए कि आप जैसे ही आपका सिस्टम बंद होता है, लाइट चली गई या कुछ भी है, है ना, एब्रप्टली चेंज हो गया या आपने किया भी चेंज, तो जब आप दोबारा से अपने सिस्टम को ऑन करना चाह रहे हैं, है ना, ऑन कर रहे हैं, तो वो डेटा तुरंत आपके पास आ जाएगा. क्यों? क्योंकि जो भी डेटा कैश मेमोरी में रहता है वो कैश मेमोरी से रोम में स्टोर हो जाता है, और जैसे ही कंप्यूटर को आप ऑन करते हैं वो सीधा का सीधा फिर से कैश में आ जाता है. अब पहले अगर आप देखें आज से 10-15 साल पहले कंप्यूटर्स को, तो कंप्यूटर्स में क्या होता था कि एक प्रोग्राम अगर आपने खोल लिया तो दूसरा प्रोग्राम नहीं खोल सकते. क्यों? क्योंकि उतनी रैम नहीं थी, ठीक है, और उसमें भी कैश नहीं थी. कैश मतलब बिल्कुल इंस्टेंट, बहुत ही कम टाइम में आपको मेमोरी मिल जाएगी. तो ये रजिस्टर्स बेसिकली आज की तारीख में जो कैश मेमोरी है उसको रिप्रेजेंट करते हैं. दूसरी मेमोरी होती है रीड ओनली मेमोरी. सो रीड ओनली मेमोरी इज यूज्ड टू स्टोर इंफॉर्मेशन दैट डज नॉट चेंज. लाइक व्हेन यू स्टार्ट और व्हेन यू बूट योर कंप्यूटर, इट हैज टू चेक सर्टेन फंक्शंस इन द कंप्यूटर. वो फिक्स है, एक रूटीन है ना, कि ये हुआ, ओके, दिस
दिस दिस दिस दिस इज ओके. तो ये सब का सब रॉम में है. सिस्टमेटिक स्टार्टिंग ऑफ द कंप्यूटर इज स्टार्टेड बाय द रॉम. देन रैंडम एक्सेस मेमोरी इज आल्सो देयर टू राइट द प्रोग्राम. और ये सारा का सारा जो हमारा मैपिंग है वो ये है कि कुछ पोर्शन हम रॉम के लिए रखते हैं, ईप्रोम. उसके बाद हम सारा का सारा पोर्शंस रैम के लिए रखते हैं, क्योंकि हम एक साथ सारी मेमोरी चिप नहीं लगाना चाहते. क्योंकि कई बार क्या होता है कि वैसे तो इसमें 16 के की मेमोरी होती है, 2 to the power 16 के की मेमोरी होती है, लेकिन फिर भी हम 2K, 2K के कई सारे चिप्स लगाना चाहते हैं, क्योंकि बिकॉज वी डोंट नीड सच ए लार्ज मेमोरी फॉर सच ए स्मॉल एप्लीकेशंस. नाउ हियर सम डेफिनेशंस. व्हाट इज हार्डवेयर? द फिजिकल कंपोनेंट्स ऑफ द सिस्टम. प्रोग्राम ए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस रिटन इन ए स्पेसिफिक सीक्वेंस फॉर ए माइक्रोप्रोसेसर टू परफॉर्म अ टास्क. सॉफ्टवेयर ए ग्रुप ऑफ प्रोग्राम्स. तो प्रोग्राम किससे बनता है? इंस्ट्रक्शन से. सॉफ्टवेयर किससे बनता है? प्रोग्राम्स. तो ये एक सीक्वेंस है कि सॉफ्टवेयर बनाना है तो यू हैव टू राइट ए प्रोग्राम, और उन प्रोग्राम्स को एक जगह जोड़ने का काम ऑपरेटिंग सिस्टम भी करता है. प्रोग्राम क्या होते हैं? कि छोटी छोटी इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो होती हैं. जैसे शब्दों से, अक्षर से शब्द बनते हैं और शब्दों से वाक्य बनते हैं. इन द सेम मैनर इंस्ट्रक्शंस इज लाइक अल्फाबेट्स, प्रोग्राम इज लाइक राइटिंग ए वर्ड, एंड सॉफ्टवेयर इज राइटिंग ए सेंटेंस. और बिग सॉफ्टवेयर मीन्स यू कैन राइट ए स्टोरी. दैट मीन्स ए लॉट ऑफ फंक्शंस योर सॉफ्टवेयर कैन डू. arithmetic and logical units to perform the computing functions. Computing functions arithmetic कौन से होते हैं? जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग. Logic operations, all the gates operations are computing functions. Register array हमने पहले discuss कर लिया कि it is memory basically. Control unit to provides necessary control signals. Okay. Input devices transfer data and instructions from outside world. Output devices transfer data and instructions from microprocessor to the outside world. जैसे LED है, CRT है, printer है, magnetic tape है, memories, read only memories, read write memories. It is user memory basically. And here you write your program, you store your program and data. Now system bus. System bus is important thing. It basically communication path between the microprocessor and the peripheral. Peripherals are memory and input output devices. And basically this system bus are a group of wires. 8 bit ka, 16 bit ka, 32 bit ka, jitni bit ka microprocessor hoga, utni bit, utne tar chalenge. Aur aap kabhi computer ko khol kar dekhenge, to usme jo rang birange taro ki series ek saath chipki hui rehti hai. That is basically bus. Address bus to identify the device or memory locations. Data bus to transfer the data between microprocessor, input outputs and memories. Now, how does a microprocessor work? Pehla is ye program and data are entered in read-write memory. Program and data are entered in read-write memory through the input devices. Microprocessor is a given command to execute the program. To execute a program, the microprocessor reads each instruction from the memory, interprets it, then executes it one instruction at a time and complete the cycle. So, these are the English use terms, but in electronics we call read fetch, interprets decodes, executes remains same. So hum kisi bhi instructions ke liye teen terms use karte hain: fetching, decoding and executing. And this sequence
of patching, decoding, and execution is always runs. Okay. So during fetching, microprocessor uses the address bus to locate the memory location and fetches instructions and data from memory using data bus and copy instructions and data into internal registers. Decoding, microprocessor generates control signal. Execution, microprocessor uses ALU for computing and uses buses for data transfer to store results at designated place. Now, okay. So now what I will do, I will show you that how microprocessor performs all this, okay, through a software made program. So I'll share this one. You can see, is this screen visible to all? Yes, sir, it is visible. ठीक है, तो ये जो हमने किया है, ये एक माइक्रोप्रोसेसर है, माइक्रोप्रोसेसर का सॉफ्टवेयर है. इस सॉफ्टवेयर में हमने कुछ प्रोग्राम लिखे हैं, 4100 ये एक प्रोग्राम लिखा हुआ है, ये हमारी मेमोरी है, पूरी की पूरी मेमोरी. हर मेमोरी में जैसे ये है 4080, यहां पर आपने डेटा कुछ स्टोर कर रखा है, तो पूरी की पूरी मेमोरी रीसेट है, सारी की सारी मेमोरी रीसेट है. लेकिन हमने क्या किया कि यहां पर 4100 जो मेमोरी की एक लोकेशन थी, उस पर एक प्रोग्राम लिख दिया, LXIH, दिस वन मूव, ये है ना, ये एक फेबोनाची की सीरीज का प्रोग्राम है. और लेट मी चेंज दिस 45100 टू 4100. जैसे ही मैं इसको चेंज करता हूं और ये मैं इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करूंगा, क्या कि मैंने 4100 नहीं, गलत किया मैंने, 4130 तो ये 413 वाली लाइन में आना शुरू हो जाएगा इसका डेटा. अब देखिए जब एग्जीक्यूट करेंगे, हमने इसको एग्जीक्यूट किया, अब यहां पर ये 5 इंस्ट्रक्शंस हैं. मैं थोड़ा इसको फास्ट चला लेता हूं ताकि जल्दी खत्म हो जाए. अब ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है. अब आप देखिए ये 4131 में 11 आ गया, पहले नहीं था लेकिन अब आ गया. क्यों? क्योंकि प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो गया. और इसको मैं मान लो 6 कर देता हूं यहां पर, और फिर से मैं एग्जीक्यूट कर देता हूं. देखिए आप यहां पे देख रहे होंगे, ये पूरी इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट कर रहा है. यहां पर अब 6 और 6 आ गया है ना,
तो इस तरीके से माइक्रोप्रोसेसर चलता है। ये पूरी की पूरा एरिया मेमोरी लोकेशन का यहाँ पर A, D, D, E, F, H, L, M, PSW, PCH, PCL, SPH, SPH, तो ये बताएगा। अभी देखिए मैं इसकी थोड़ा इंस्ट्रक्शंस कम करता हूँ। एक मैंने यहाँ पर दे रखा है 4100, ये 4100 ये बता रहा है कि आपको 4100 मेमोरी लोकेशन से पढ़ना शुरू करना पड़ेगा। एक होता है प्रोग्राम काउंटर, ये अब आप देखिएगा यहाँ पर पहले जैसे ही मैं इसको शुरू करूंगा ये तुरंत यहाँ पर 40 और 00 आएगा। थोड़ा और स्पीड बढ़ा देता हूँ। ये H में आ गया 41, L में आ गया 30, okay। अभी मैं इसको बाद में फिर से डिस्कस करूंगा, लेकिन ये यहाँ बताने के लिए कि माइक्रोप्रोसेसर की मेमोरीज में कैसे डेटा स्टोर होता है। सो दीज आर द मेमोरी लोकेशंस वेयर वी हैव स्टोर्ड 8-bit डेटा। और यहाँ पर माइक्रोप्रोसेसर में तो 01 में ही डेटा जाएगा, लेकिन हमने अपनी सुविधा के लिए इसको हेक्साडेसिमल नंबर में लिखा है। सो अगेन आई विल स्टार्ट माय प्रेजेंटेशन। सो हाउ डज ए माइक्रोप्रोसेसर वर्क? सो इट फेचेस, दैट मींस इट टेक द इंस्ट्रक्शंस। Uses the address bus to locate memory locations and fetch instruction data from memory using data bus and copy instructions and data into the internal register that decode it and executes it. Now, what is bit? You all know 0 or 1. Byte is a group of 8 bits. Nibble is a group of 4 bits. Word, a group of bits the microprocessor recognizes and processes at a time. Now, instructions. A command in binary that is recognized and executed by the microprocessor to accomplish a task. This is instruction. Mnemonic, because this instruction is always in zeros and ones. So, aadmi ko samajh mein nahi aati hai, jo user hai usko samajh mein nahi aati. So, we convert it into some useful word. So, that we call it mnemonic. That a combination of letters to suggest the operations of an instruction is called mnemonic. Machine language, the binary medium of communication with computer through a designed set of instructions specific to the computer is machine language. The program which I have shown in the microprocessor software contains all the hexadecimal numbers only. So in real, these are hexadecimal numbers, rather these are binary numbers which we have decoded into the hexadecimal numbers. So that the program which is written in the binary numbers is called as the machine language. Assembly language, the program on the left side where I have used LXIH, MOV, A, C. So the language, that language where we have written is called as assembly language. Now what is the language? What's the language? Machine language and assembly language are low level language. Why? Because these are the computer dependent languages. Computer dependent languages means a language which is designed for a specific hardware. Suppose करिए कि मैंने अपना जो microprocessor बनाया है उसमें मैंने addition को 80 नंबर दिया है और दूसरे वाले ने उसी addition को
90 नंबर दिया है, 90 कि अगर 90 शब्द हम लिखेंगे तो इसका मतलब एडिशन है, हमने जो लिखा उसका मतलब 80 पर एडिशन है, ठीक है। तो अगर जो दूसरे वाला है वो हमारे यहां आता है और वो वहां पर 90 लिखता है तो 90 के लिए तो हमने कुछ और असाइन कर रखा होगा। सो दैट्स व्हाई दीज लैंग्वेजेस आर लो लेवल लैंग्वेज वेयर व्हेनेवर यू राइट ए प्रोग्राम यू शुड फर्स्ट रीड इट्स मैनुअल दैट व्हाट इज रिटन फॉर व्हिच इंस्ट्रक्शंस। हाई लेवल लैंग्वेजेस ए मशीन इंडिपेंडेंट मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन इन व्हिच प्रोग्राम्स आर रिटन यूजिंग कीवर्ड्स। इसमें कोई सीमा नहीं है। आपने एक कंप्यूटर खरीदा, उस कंप्यूटर में आप सी की प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं, करिए। आप पाइथन की प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं, करिए। क्योंकि ये जो लैंग्वेजेस हैं, चाहे वो सी लैंग्वेज हो, चाहे वो मैटलैब, तो एप्लीकेशन हो गया लैंग्वेज, सी हो, पाइथन हो, ठीक है, पर्ल हो, कोई सी भी लैंग्वेज हो, दीज लैंग्वेजेस आर हाई लेवल लैंग्वेजेस। व्हाई? बिकॉज दीज आर नॉट मशीन इंडिपेंडेंट। सो व्हाट दे हैव डन, सॉरी, दीज लैंग्वेजेस आर नॉट मशीन डिपेंडेंट। सो व्हाट दे हैव डन, तो इन्होंने क्या किया, ये इन्होंने क्या किया इसके लिए, तो इन्होंने क्या किया इसके लिए, सर यू आर नॉट ऑडिबल। हाँ हाँ मैडम, एक मिनट, जरा थोड़ा म्यूट बटन दब गया था। तो इन्होंने क्या किया इस सब के लिए कि इन्होंने अंदर ही अंदर उस हाई लेवल लैंग्वेज को डिकोड कर दिया प्रोग्राम लिखकर, ताकि जो भी सॉफ्टवेयर हो या जो भी उसका हार्डवेयर हो उसकी कोडिंग उसके अकॉर्डिंग आ जाए। अब जो चीजें चाहिए इन सब कामों के लिए वो ये है, कंपाइलर, ए प्रोग्राम दैट ट्रांसलेट्स ए हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम इनटू मशीन लैंग्वेज, बिकॉज अल्टीमेटली द प्रोग्राम विल रन ऑन ए मशीन। तो हाई लेवल लैंग्वेज है, हम कह रहे हैं कि मशीन इंडिपेंडेंट है, इसका मतलब क्या है कि जब भी हाई लेवल लैंग्वेज आएगी, है ना, या तो उसके साथ हम कंपाइलर लाएंगे या हमारा जो हार्डवेयर बनाने वाला है वो उस लैंग्वेज से कंपैटिबल कंपाइलर हमें देगा। सो दिस इज ए प्रोग्राम, ओके, व्हिच ट्रांसलेट्स ए हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम इनटू मशीन लैंग्वेज। नाउ व्हाट इज इंटरप्रेटर, सेम एज कंपाइलर बट इट ट्रांसलेट्स वन स्टेटमेंट एट ए टाइम। असेंबलर क्या है, ए प्रोग्राम दैट ट्रांसलेट्स एन असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम टू बाइनरी मशीन लैंग्वेज। अर्लियर इट वॉज यूज, अभी तो इसके इतने सॉफ्टवेयर आ गए कि हमें पता ही नहीं चलता कि कब चेंज हो गया, लेकिन जब हम लोग पढ़ते थे तब असेंबलर, मतलब इंडिपेंडेंटली हम सबसे पहले एक प्रोग्राम लिखते थे टेक्स्ट एडिटर में, टेक्स्ट एडिटर से फिर हमारा वो प्रोग्राम असेंबली लैंग्वेज में लिखा जाता था, फिर हम उस प्रोग्राम को ट्रांसफर करते थे थ्रू असेंबलर टू द माइक्रो कंट्रोलर, और तब ये असेंबलर उसको बाइनरी लैंग्वेज में ऑटोमेटिकली ट्रांसफर करके स्टोर करता था। एक और टर्म है मॉनिटर प्रोग्राम, ए प्रोग्राम दैट इंटरप्रेट्स द इनपुट फ्रॉम ए कीबोर्ड एंड कन्वर्ट्स द इनपुट इनटू द इट्स बाइनरी इक्विवेलेंट। अब हम दूसरी एक और चीज थी क्या कि माइक्रोप्रोसेसर में हम डायरेक्ट कैसे डेटा डाल दें, तो उसके लिए हम पहले मॉनिटर प्रोग्राम करते थे। मॉनिटर प्रोग्राम मतलब कि हमने कीबोर्ड बना हुआ होता था, कीबोर्ड से उसको अटैच करते थे, तो कीबोर्ड से डेटा अब माइक्रोप्रोसेसर की मेमोरी में स्टोर हो जाता है। अब इन सब चीजों के लिए कोई भी यूजर को कुछ समझने की जरूरत नहीं है, क्यों, क्योंकि हर ऑपरेटिंग सिस्टम में ये छोटे छोटे प्रोग्राम बना करके स्टोर कर दिए गए। अगेन मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन विद ए कंप्यूटर थ्रू ए साइंड सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। अब जैसे हमारा 8085 8 बिट का माइक्रोप्रोसेसर है,
8 बिट के टोटल कॉम्बिनेशन बनते हैं 2 to the power 8, दैट इज मीन्स 256. सो वी हैव 256 डिफरेंट कॉम्बिनेशन. दैट मीन्स नाउ वी कैन यूज 256 instructions, 256 different operations using this 8-bit 8085 microprocessor. अब इसके लिए हम क्या करते हैं कि हम कुछ certain patterns we choose and we assign some specific meaning. That means now what we are doing, we are converting machine language into the assembly language. Microprocessor में कुल मिलाकर के 246 bit pattern has been used out of 256. So 246 patterns are there and the number of instructions are 74. Jaise, because it is very difficult to enter the bit patterns correctly, so they usually entered in hexadecimal number instead of binary. So हमने फिर एक दूसरी चीज और use की क्या कि इन नंबर्स वी विल ऑलवेज यूज हेक्साडेसिमल इनस्टेड ऑफ द बाइनरी नंबर्स, क्योंकि 8 बिट का है तो 8 बार बोलना पड़ेगा 0011100, और अगर कोई हेक्साडेसिमल में बोलेगा तो सीधा बोलेगा 3C. सो चांसेस ऑफ एरर इन द फर्स्ट वन इज मोर, सो दैट्स व्हाई वी ऑल द टाइम्स प्रेफर द हेक्साडेसिमल. इन्हीं बाइनरी नंबर्स को एक इंग्लिश लाइक वर्ड दे दिया गया, सो दैट वर्ड इज कॉल्ड एज इंस्ट्रक्शन, और जो लैंग्वेज जिसमें वो लिखे जाते हैं दैट इज कॉल्ड एज असेंबली लैंग्वेज. बिकॉज इट इज वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड व्हाट ए प्रोग्राम रिटन इन हेक्साडेसिमल, वी कैन नॉट अंडरस्टैंड इट. सो ईच company defines a symbolic code for the instructions and these codes codes are called mnemonics. The mnemonic for each instruction is usually a group of letters that suggest the operation performed, and this is also completely machine dependent. Jo bana raha hai wo define karta hai. For example, 0011 translate 3C in hexadecimal. And its mnemonic is INR1A. INR means increment. A is a register. तो register A में जो भी डेटा है उसको अगर आप उसमें एक जोड़ देंगे, increment A plus one आप कर देंगे, so ये इस instruction का काम है कि जो भी register A में डेटा है उसमें आप एक जोड़ दीजिए. So this is this instructions INRA. So which one is more clear? ये 8 bit का number ज़्यादा clear है या ये ज़्यादा clear है? तो definitely ये ज़्यादा clear है. और ये instructions assembly language की instructions है और ये instruction machine language की instruction. और हम machine language को भी define करके hexadecimal में लिखते हैं तो हम 3C लिखते हैं. दूसरा example ये है 10000. का मतलब ये 80, तो 80H हम कहें या 1000000 कहें, दिस इज मशीन लैंग्वेज. और जब हम कहेंगे एड बी, दिस इज असेंबली लैंग्वेज. आप किसी भी माइक्रोप्रोसेसर को पढ़ा जाए, अभी तक तो हम एक जनरल माइक्रोप्रोसेसर की बात कर रहे थे, लेकिन किसी भी माइक्रोप्रोसेसर को कैसे हम पढ़ते हैं, तो सबसे पहला काम होता है कि हम उसका आर्किटेक्चर पढ़ेंगे कि इसके अंदर है क्या क्या चीज. तो क्या क्या होगा? माइक्रोप्रोसेसर होगा, माइक्रोप्रोसेसर के अंदर ALU होगी, अर्थमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट होगी, उसके अंदर कुछ रजिस्टर्स होंगे ताकि वहां पर डेटा को स्टोर किया जा सके. रजिस्टर्स कुछ ऐसे होंगे जहां आप यूजर एक्सेस कर सकता है, कुछ रजिस्टर्स ऐसे इनबिल्ट होते हैं जहां पर माइक्रोप्रोसेसर अपने आप उनको एक्सेस करता है, यूजर को उसकी एक्सेस नहीं दी जा सकती. और तीसरा, उसमें कुछ कंट्रोल सिग्नल होंगे या और जो भी चीजें उसमें चाहिए वो माइक्रोप्रोसेसर
उसमें रखता है। तो ये आर्किटेक्चर आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास क्या क्या रिसोर्सेज उपलब्ध है, दैट इज डिफाइंड बाय द आर्किटेक्चर। इंस्ट्रक्शन सेट ये डिफाइन करता है कि इस माइक्रो प्रोसेसर में कौन कौन सी इंस्ट्रक्शंस हैं, जोड़ने वाले इंस्ट्रक्शंस हैं, घटाने वाले इंस्ट्रक्शंस हैं, डेटा ट्रांसफर करने वाले इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ हार्डवेयर इंस्ट्रक्शंस भी होती हैं जो कि कहीं पर मान लीजिए हैंग हो गया और कहीं समझ में नहीं आ रहा तो आप उसे रीसेट कर दीजिए या रिस्टार्ट कर लीजिए। ये सब 5-6 तरह की इंस्ट्रक्शंस होती हैं, ये सारी की सारी इंस्ट्रक्शंस आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा तीसरी चीज होती है इंटरफेसिंग। इंटरफेसिंग मीन्स हाउ इट इंटरेक्ट्स विद द अदर चिप्स। ये प्रिंटर की चिप के साथ कैसे इंटरेक्ट करेगा, ये कीबोर्ड की चिप के साथ कैसे इंटरेक्ट करेगा, या कहीं कहीं पर माइक्रोप्रोसेसर की जरूरत ही नहीं है, खाली डेटा ट्रांसफर करना है एक जगह से दूसरी जगह, तब ये क्या करेगा। जैसे सी ड्राइव से कॉपी करके आप डेटा डी ड्राइव में ले जा रहे हैं किसी भी कंप्यूटर में, तो ये क्या करेगा, माइक्रोप्रोसेसर की जरूरत है नहीं, सी से डेटा डी में ट्रांसफर हो जाए। सो हाउ इट इंटरफेस विद द मेमोरी, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस और एनी अदर सेंसर्स इफ यू हैव कनेक्टेड। ये तीन चीजें हमको पढ़नी पड़ेंगी। 8085 का जो आर्किटेक्चर है उसमें 8 बिट के कुछ जनरल पर्पस प्रोसेसर, सॉरी 8 बिट जनरल पर्पस प्रोसेसर है, मतलब इसमें 8 बिट का डेटा है। तो जितने भी ऑपरेशंस आप करेंगे वो सारे के सारे 8 बिट के डेटा पर होंगे, मतलब 0 से लेकर 255 तक डेटा इसमें ऑपरेट कर सकते हैं। आप कहें कि मैं साहब 20 × 20 becomes 400. 400 का डेटा आप हमारे माइक्रोप्रोसेसर में एक जगह पर स्टोर नहीं कर सकते, उसके लिए आपको अलग से प्रोग्राम लिखना होगा। लेकिन जनरली ये है कि अगर सिंगल गो में हम जाएं तो केवल उतना ही डेटा आप प्रोसेस कर सकते हैं जितना 0 से 255 तक, इसके बियॉन्ड भी हम कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमें कुछ स्पेशलाइज प्रोग्राम लिखने पड़ते हैं। Capable of addressing 64K of memory. इसके पास 64 किलोबाइट की मेमोरी है जिसमें आप डेटा लिख सकते हैं। 64K का मतलब कितना होता है, 64 multiplied by 1024. Here 1K is always means 2 to the power 10 and that is 1024. It has 40 pins, 40 pin होती है इसके अंदर, requires 5 volt power supply और इसकी जो clock frequency है वो 3 megahertz है। ये इसके pin diagram है। इसमें क्या क्या है basically? ये block diagram, functional diagram। अब आप ये देखिए कि pin number 8 से लेकर pin number 15 तक हायर ऑर्डर एड्रेस बस है। हायर ऑर्डर एड्रेस बस मतलब 16 बिट की होगी एड्रेस बस, उसमें से जो बिट नंबर 8 से लेकर और 15 तक की बिट है उनको हमने कहा हायर ऑर्डर एड्रेस बस, और जो बिट नंबर 0 से लेकर 7 तक की बिट है उन्हें हमने कहा लोअर ऑर्डर एड्रेस बस। अब हमने यहां पर माइक्रोप्रोसेसर में एक और काम किया, क्या कि भाई हम जब 16 बिट की एक लाइन बिछाई रहे हैं, 16 बिट की लाइन में बिछानी है क्योंकि एड्रेस हमारी 16 बिट की है, तो उसमें से 8 बिट का हमने यूज कर लिया। क्या यूज कर लिया कि 8 बिट पर हम भाई डेटा भी चलाएंगे और एड्रेस भी चलाएंगे। तो जो लोअर ऑर्डर की बिट है इस प्रोसेस को हमने बोला मल्टीप्लेक्सिंग, दैट फर्स्ट टाइम वी विल सेंड the address to recognize that particular device. Once the device has been recognized, now the next work is to take the data, to transfer the data. तो उसके लिए यही बस जो address बस थी वही data बस बन जाएगी बाद में। जब तक हमने device को identify नहीं किया तब तक it will act as lower order address bus, but once it has identified the device then it will definitely be converted into the data bus. और डेटा ट्रांसफर कर देगी। इससे हमने 8 पिन का जो लोड है वो बचा लिया। एक
इस काम के लिए कि किस समय ये एड्रेस भेजेगी और किस समय ये डेटा भेजेगी, एक पिन हमने अलग से बना दी एंड दिस पिन इज ALE एड्रेस लैच इनेबल। मतलब जब एड्रेस लैच इनेबल 0 है तब ये एड्रेस भेजेगी और जब ALE 1 हो जाएगी तब ये इसका मतलब डेटा ट्रांसफर। ये S0 S1 स्टेटस बताएंगे। स्टेटस मींस वेदर वी कैन टेक डेटा और नॉट। हो सकता है हमारे अंदर कोई प्रोसेस चल रही हो, ठीक है, उस समय हम बाहर वाले को इंटरेक्ट नहीं करेंगे। सो व्हाट इज आवर स्टेटस कि हम डेटा ले सकते हैं या नहीं ले सकते, या इस समय बात कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये सारे के सारे प्रोविजन माइक्रो प्रोसेसर में भी होते हैं एंड दैट इज डिफाइंड बाय द स्टेटस सिग्नल। डेटा ले सकते हैं, डेटा दे सकते हैं, डेटा का ट्रांसफर हो सकता है या उस देर कम्युनिकेशन हो सकता है कि नहीं हो सकता। आप कम्युनिकेशन किससे करना है तो देखिए, इनपुट आउटपुट से करना है या मेमोरी से करना है। तो अगर इनपुट आउटपुट से करना है, इफ दिस बिट इज 1 दैट मींस वी आर इंटरेक्टिंग विद द इनपुट आउटपुट, इफ दिस इज 0 दैट मींस वी आर टेकिंग द डेटा फ्रॉम मेमोरी। अब उसके लिए whether we are reading the data or we are writing the data, if we are reading or the data then pin number 32 must be low, if we are writing the data, writing means हम data को microprocessor से memory में transfer कर रहे हैं तो ये हमारा होगा writing the data, ठीक है। इसके अलावा ये सारा का सारा data कैसे जा रहा है, 8 bit एक साथ जा रहे हैं लेकिन कहीं कहीं पर हमें डेटा सिंगल बिट में भेजना पड़ता है। जैसे जितनी भी टेलीफोन्स की लाइंस होती हैं इसमें डेटा सिंगल बिट में जाता है, तो टेलीफोन की लाइंस में जब हम किसी से सिंगल बिट डेटा ले रहे हैं कि एक बिट आएगी फिर उसके बाद दूसरी बिट आएगी फिर उसके बाद तीसरी बिट आएगी, तो दैट इज फॉर SID सिंगल इनपुट डेटा, ठीक है। और SOD सिंगल आउटपुट डेटा, कि जब हम माइक्रोप्रोसेसर के डेटा को, क्योंकि 8 बिट पैरेलल चलती हैं, जब हम भेजेंगे सीरियली तो वो 8 की 8 एक के बाद एक सीरियली जाएं, तो वो SOD में जाएं। ये सारे के सारे 6, 7, 8, 9, 10 ये सारे के सारे जो पिन्स हैं ये इंटरप्ट पिन होते हैं। इंटरप्ट मींस यू आर डूइंग सम वर्क, कि प्रोग्राम चल रहा है तभी बाहर से कोई इमरजेंसी आ गई, ठीक है। तो अब आपके पास दो ऑप्शन है, क्या कि आप पहले उस इमरजेंसी को हैंडल करेंगे या पहले अपना काम करेंगे। तो ट्रैप की हाईएस्ट प्रायोरिटी होती है कि ट्रैप में जो माइक्रोप्रोसेसर काम कर रहा है उसको रोक देगा और जो बाहर से सिग्नल आया है उसको एंटरटेन करेगा। RST 7.5, 6.5, 5.5 इनकी प्रायोरिटी उसी लेवल पर है, क्या कि सबसे ज्यादा हाईएस्ट प्रायोरिटी ट्रैप की है, उसके बाद RST 7.5 की है, देन 6.5, देन 5.5। अगर इन चारों के चारों एक इमरजेंसी कॉल करते हैं तो माइक्रोप्रोसेसर ऑटोमेटिकली ट्रैप की सुनेगा, बाकी सबको होल्ड पर डालेगा, ठीक है, जैसे आपके फोन की घंटी बजती रहती है। इसके अलावा और भी जो पिन है वो ये है कि जब भी डेटा ट्रांसफर होता है तो उसके लिए सबसे पहले रेडी, होल्ड, रीसेट इन, इंटरप्ट एनेबल, होल्ड द डेटा, रेडी मतलब इंटरेक्टिंग विद सम अदर, तो हम सबसे पहले देखते हैं कि वेदर ही इज रेडी और नॉट। अगर वो रेडी नहीं है इसको यहां से एक्सटर्नल पेरिफेरल डिवाइस सिग्नल भेजती है, क्या कि भाई माइक्रोप्रोसेसर आर यू फ्री टू परफॉर्म सम डेटा, ओके, टू एग्जीक्यूट सम डेटा, तो उसने सिग्नल भेजा। अब ये यहां से HLDA एक्नॉलेज से कहेगा यस आई एम फ्री। अब उसके बाद फिर यहां से उस पर्टिकुलर डिवाइस का एड्रेस मैप होगा और यहां से डेटा जाएगा। डेटा जब सारा का सारा आ जाएगा तब
उसका प्रोसेस होने के बाद सारा का सारा डेटा उसे फिर से वापस भेज दिया जाए। या मान लो हमने किसी को अप्रोच किया और उसने ये कहा कि नहीं अभी मैं बिजी हूं, तो वो होल्ड सिग्नल हमें भेज देगा और कहेगा कि आप होल्ड पर रहिए। तो ये सारे सारे एक्सटर्नल एक्नॉलेजमेंट सिग्नल्स हैं डेटा ट्रांसफर के लिए यूज होते हैं। बट द इंपॉर्टेंट थिंग इज एड्रेस बस, डेटा बस एंड कंट्रोल बस, ये पूरा का पूरा इंटरनल आर्किटेक्चर है। अब लैंग्वेज प्रोग्रामिंग पढ़ रहे हैं, इसलिए अब हमें ये देखना बहुत जरूरी है कि माइक्रो प्रोसेसर के अंदर क्या क्या चीजें हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इस एरिया की, एंड दिस एरिया इज नोन एज रजिस्टर एरे। सो दिस माइक्रो प्रोसेसर हैज रजिस्टर बी सी डी ई एच एल, क्योंकि दिस इज स्टेक पॉइंटर, दिस इज प्रोग्राम काउंटर, दिस इज इंक्रीमेंट डिक्रीमेंटर एड्रेस लैच। बी 8 बिट का रजिस्टर है, सी इज 8 बिट रजिस्टर, डी इज 8 बिट रजिस्टर, ई इज 8 बिट रजिस्टर, एच एल आर 8 बिट रजिस्टर। दे कैन यूज इन पेयर एज वेल एज एज एन इंडिविजुअल। अगर पेयरिंग करेंगे तो बी और सी की पेयरिंग अलाउड है, ऐसा नहीं कि बी और डी की पेयरिंग अलाउड है, नहीं। हार्डवेयर में साफ साफ है कि अगर आप 16 बिट की कोई कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो जो पेयर आप बनाएंगे वो बी और सी का बनाएंगे, डी और ई का बनेगा, एच और एल का बनेगा। स्टैक पॉइंटर अपने आप में 16 बिट का पॉइंटर, प्रोग्राम काउंटर 16 बिट का, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंटर 16 का, ये हो गया। ये हमारी 8 बिट की इंटरनल डेटा बस है। इस इंटरनल डेटा बस की 8 बिट में आप ये देखिए यहां पर ये यहां से जुड़ी हुई है, इसमें से 8 बिट ये एड्रेस की आ रही है इधर से और 8 बिट डेटा बस की आ रही है, कि जब एड्रेस आएगा तब ये डेटा बस को नहीं एंटरटेन करेगा और जब डेटा आएगा तब ये एड्रेस बस को नहीं करेगा। उसके लिए हमने एक पिन बताई थी ALE। ALE का काम यह है कि कब उसको ये सेलेक्ट करना है और कब उसको ये। सो दिस इज बेसिकली डेटा एज वेल एज एड्रेस बफर। एड्रेस बफर 8 बिट का, ये आपके आपको एक्सेसिबल नहीं है बिल्कुल भी, ऐसा नहीं कि आप इसको एक्सेस कर लो ना, इसको आप एक्सेस नहीं कर सकते, ये इंटरनल है। आप इसको एक्सेस कर सकते हो बी को, सी को, डी को, ई को, स्टैक पॉइंटर को भी आप नहीं कर पाते हैं, कई बार कर लेते हैं कई बार नहीं कर पाते हैं, मतलब ये चॉइस है। तो हम यही मानेंगे कि कर सकते हैं, प्रोग्राम काउंटर को भी आप कर सकते हैं एक्सेस, इंक्रीमेंटर डिक्रीमेंटर को जनरली नहीं कर पाते। अब जो भी डेटा बाहर से आएगा उसको अगर आपको यहां स्टोर करना है 8 बिट का है तो यहां पर स्टोर करें। प्रोग्राम काउंटर क्या करता है, प्रोग्राम द फंक्शन ऑफ द प्रोग्राम काउंटर इज टू एड्रेस दैट मेमोरी लोकेशन फ्रॉम वेयर द इंस्ट्रक्शन हैज टू बी फेच्ड, जहां से भी आपको अगली बार जो भी इंस्ट्रक्शंस मेमोरी से माइक्रोप्रोसेसर में लानी है उसका एड्रेस हमेशा प्रोग्राम काउंटर में आपको दिखता रहेगा। मान लो मुझे 4100 नंबर की इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करना, तो प्रोग्राम काउंटर में 4100 दिखेगा। स्टैक पॉइंटर क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो प्रोग्राम है उस प्रोग्राम में एक मेमोरी की बहुत जरूरत है, तो हम वो जो मेमोरी है उसके लिए एक स्पेस रिजर्व कर देते हैं और उसका जो पहली लोकेशन होती है उसको स्टैक पॉइंटर पॉइंट आउट करता है। स्टैक पॉइंटर की ये खासियत होती है कि जब भी ये मेमोरी में डेटा भरेगा और उसी डेटा को निकालेगा तब ये लीफो पैटर्न को फॉलो करेगा। लीफो मीन्स
जो डेटा लास्ट में गया है वो पहले आएगा, लास्ट इन फर्स्ट आउट, लास्ट इन फर्स्ट आउट। लेकिन जहां प्रोग्राम लंबे हैं, जहां प्रोग्राम के लिए किसी विशेष काम की जरूरत है, वहीं पर हम इस स्टैक पॉइंटर को यूज करते हैं। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर का क्या काम है कि जैसे ही हमने कोई इंस्ट्रक्शंस प्रोग्राम की, मेमोरी से माइक्रोप्रोसेसर में यहां से आ जाएगी सीधे इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में स्टोर हो जाएगी। स्टोर होने के बाद वो इंस्ट्रक्शन इंस्ट्रक्शन डिकोडर में जाएगी। तो फैचिंग का मतलब क्या है? फैचिंग का मतलब मेमोरी से इंस्ट्रक्शंस को उठा करके इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में ला देना, ये फैचिंग का मतलब। इसके बाद जो सेकंड स्टेप है इंस्ट्रक्शन का, वो है कि आप इंस्ट्रक्शंस को डिकोड करेंगे। तो इस डिकोड करने के लिए यहाँ पर एक रजिस्टर लगा हुआ है, इस रजिस्टर की एक्सेस आपके पास नहीं है। जो उसका है इंस्ट्रक्शन को डिकोड करेगा, डिकोड करने के बाद ये टाइमिंग और कंट्रोल सिग्नल को बता देगा कि डिकोड करने के बाद ये ऑपरेशन करना है आपको। उसके अकॉर्डिंग ये टाइमिंग एंड कंट्रोल ब्लॉक कंट्रोल सिग्नल जनरेट करेगा, ठीक है। जो भी इंस्ट्रक्शन होगी, जैसे मान लो बी से सी में डेटा ट्रांसफर करना है, बी से सी में डेटा ट्रांसफर करना है, तो ये बी और सी को इनेबल करेगा, सी में से डेटा रीड करेगा और बी को राइट कर देगा, और जितने भी कंट्रोल सिग्नल्स की जरूरत होगी वो सारे के सारे ये कंट्रोल यूनिट जनरेट करेगी। यहां पर ये फ्लिप फ्लॉप है, फैग फ्लिप फ्लॉप। फैग फ्लिप फ्लॉप का यूज ये है कि जब भी कोई ऑपरेशन करते हैं तो उसका क्या इफेक्ट आया। जैसे हमने दो अंकों को जोड़ा और वो जीरो हो गए, ठीक है। तो जैसे ही वो जीरो हो गए तब हमने एक फ्लैग कर दिया कि भाई डेटा जीरो है, डेटा जीरो है। जैसे हमने कहा कि भाई दस नंबरों को जोड़ना है, ठीक है, तो हमने पहला नंबर जोड़ा, है ना, और पहला नंबर जोड़ने के बाद हमने दस में से एक घटा दिया तो कितने बच गए, नौ। ऐसे करते करते हमने दस बार ऐड किया, जब हमने इसको देखा इस रजिस्टर को तो इसमें डेटा जीरो आ जाएगा। जैसे ही उसमें डेटा जीरो आ जाएगा तो एक फ्लैग होगा, यहाँ पर फ्लैग कहेगा कि डेटा जीरो हो गया, इसका मतलब अब आपको 12वें नंबर को नहीं जोड़ना है। तो ये काम फ्लैग का है कि फ्लैग बेसिकली शब्द वहां से लिया गया है कि जब एथलेटिक मीट्स होती हैं या आप फुटबॉल का गेम देखें, फुटबॉल के गेम में बॉल बाहर चली जाती है तो जैसे ही आउट होती है बॉल, वैसे ही वहां पर एक जो लाइनमैन दौड़ता है वो फ्लैग अप कर देता है, ओके। तो जैसे ही फ्लैग अप किया, दैट मींस समथिंग हैज बीन हैपेंड एंड नाउ यू हैव टू फॉलो दिस रूल। ये स्टेटस बताने की बेसिकली एक तरीका है। एक टेम्परेरी रजिस्टर होता है कि जब भी डेटा आएगा तो थोड़ी देर के लिए टेम्परेरी। एक्यूमुलेटर हमारा मेन रजिस्टर है, सारे के सारे अर्थमेटिक ऑपरेशंस इस एक्यूमुलेटर पर ही होते हैं। एक्यूमुलेटर के जितने भी अर्थमेटिक या लॉजिकल ऑपरेशंस हैं उसमें एक पार्टी एक्यूमुलेटर रहती है, दूसरा जो रजिस्टर है वो बी हो सकता है, सी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, उसका डेटा सबसे पहले टेम्परेरी रजिस्टर में आएगा। तो एक्यूमुलेटर पे जो कुछ भी होगा, जैसे ए प्लस बी करना है आपको, तो ए में 8 आएगा, बी में ये कुछ आएगा, उसके बाद जो डेटा होगा दोनों डेटा यहां से आएंगे, एएलयू में एडिशन होगा, फिर से डेटा डेटा बस में जाके एक्यूमुलेटर में ऐड। ये एएलयू का काम है। इंटरप्ट कंट्रोल आपके हाथ में बिल्कुल नहीं है, सीरियल इनपुट आउटपुट कंट्रोल आपके हाथ में एक्सेस नहीं है इसकी, कर आप सकते हैं। तो ये इंटरनल डेटा स्ट्रक्चर है जो हमें बार बार जरूरत पड़ेगी। तो रजिस्टर्स हमारे पास कितने हैं, बी सी डी ई एच एल, मतलब आपके पास 6 स्टोरेज प्लेस है, तो 6-8 बिट का डेटा आप स्टोर कर सकते हैं। आपके पास यही बी और सी एच और एल है, 16 बिट का आप डेटा 3 जगह स्टोर कर सकते हैं। एच और एल है ये डेटा पॉइंटर है, मेमोरी एड्रेस को होल्ड करते हैं ये है। और एक्यूमुलेटर स्पेशल पर्पज है। फ्लैग रजिस्टर है, 5 फ्लैग बनाए हैं,
साइन फ्लैग कि जो स्टोर में नंबर है, क्योंकि देखो 8 बिट का नंबर है ये, तो या तो 0 लिखेगा या 1 लिखेगा, तो वो नंबर पॉजिटिव है कि नेगेटिव है ये हमारा साइन फ्लैग बताएगा। That means the status is 1, that means the number is negative. If the flag is 0, that means the number is positive. Zero flag, इसका मतलब accumulator में जो data है वो 0 हो गया है, या किसी भी register में data 0 हो गया है. Parity flag, number of ones कितने हैं, odd है तो 0 है, even है 1. Carry flag, मतलब 8 bit के बाद आपका जो सम आपने किया या कुछ भी किया वो 255 से बढ़ गया तो ये कैरी फ्लैग सेट हो जाएगा, ये बताएगा कि डेटा आगे चला गया। सो ये मैंने बता दिया कि प्रोग्राम काउंटर क्या होता है, स्टैक पॉइंटर क्या होता है, ये एड्रेस एंड डेटा बस ये बेसिकली पूरा का पूरा है कि मेमोरी को कैसे एक्सेस करता है। सबसे पहले ये सारे सिग्नल जनरेट होते हैं कि मेमोरी से रीड करना है कि नहीं करना है, तो मेमोरी से अगर रीड करना है तो ये 0 होगा, रीड करना है तो ये 0 होगा और ये ऑपरेशन ऑन हो जाएगा। ये मेमोरी को जाकर इनेबल करेंगे, क्या इनेबल करेंगे, दैट वी वांट टू रीड द डेटा फ्रॉम द मेमोरी, बट फ्रॉम विच लोकेशन, द लोकेशन विल बी डिसाइडेड बाय दिस 16 बिट एड्रेस from A0 to A7 and A8 to A15. ये यहाँ पर जाएंगे, A10 to A15 चिप सेलेक्ट करेंगे और A0 to A9 1 किलोबाइट की मेमोरी चिप को करेंगे। फिर यहाँ इन दोनों से चिप सेलेक्ट हुई, जब इन दोनों से चिप सेलेक्ट हो गई इसने रीड का सिग्नल दे दिया, उसके बाद डेटा यहाँ के थ्रू यहाँ आकर के माइक्रोप्रोसेसर में जाएगा। तो दिस इज ऑल अबाउट the architecture of the microprocessor. So now we'll start the assembly language program. Now in this we will study about the programming model, instruction set and examples. So ये हम बता ही चुके हैं कि माइक्रोप्रोसेसर अंडरस्टैंड द लैंग्वेज ऑफ जीरोस एंड वंस ओनली एंड दिस लैंग्वेज इज कॉल्ड मशीन लैंग्वेज। अब ये देखिए, ए मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम टू ऐड टू नंबर्स, ये लिख दिया, इट कैन नॉट बी अंडरस्टैंड, बट व्हाट इज इट्स मीनिंग, it will copy the value of 2H in register A. A register में 2H store कर दिया, ठीक है, तो ये instruction हो गई और ये हो गया data. इस instruction का क्या मतलब है कि copy the value 4H in register B. 4 यहाँ पर हो गया. इस instruction का मतलब है कि A और B को जोड़, तो ये जो लिखा हुआ है this is the pure machine language and whatever we are writing here, this is basically its decoding. So assembly language kya hai ki jo zero ones ke liye kuch this like word ko use karte hain. Ab yahan par humne उसी चीज को ऐसे लिखा MBIA 2H. Now it is clear क्या? Move immediate 2H into the A. Move immediate 4H into B and add B. So this program is more clear to us. So this is called as the assembly language program. Microprocessor only understand machine language. So whenever we write a program in the assembly language, what we have to do? We have to convert that program using assembler into the machine language. Then only the machine will execute it. आजकल की मशीन बहुत स्मार्ट हो गई है,
है ना, वो तुरंत ही सारे के सारे प्रोग्राम को एकदम कन्वर्ट कर देता है। ये हमारा प्रोग्रामिंग मॉडल है। मैंने आपको पहले ही बताया क्या कि हम किस किस चीज की एक्सेस है हमारे पास। हमारे पास रजिस्टर एरे की एक्सेस है, हमारे पास मेमोरी लोकेशन की एक्सेस है, हमारे पास एक और किसी की हमारे पास बेसिकली एक्सेस है ही नहीं। तो माइक्रोप्रोसेसर में 8085 में 6 जनरल पर्पस रजिस्टर होते हैं, एक एक्यूमुलेटर होता है, एक फ्लैग होता है, एक प्रोग्राम काउंटर और एक स्टैक। इनकी ही एक्सेस हमारे पास 8085 में 74 ऑपरेशंस और 246 इंस्ट्रक्शंस हैं। ऑपरेशन मींस जैसे एडिशन को एक ऑपरेशन माना गया है, लेकिन एडिशन की कई इंस्ट्रक्शंस हैं, जैसे एड बी, एड सी, एड डी, एड ई, एड एफ, एफ तो है ऊपर नहीं है, एड एच और एल, बिकॉज देयर आर सिक्स जनरल पर्पस रजिस्टर्स, सो वी कैन एड एनी वन ऑफ देम टू द एक्यूमुलेटर। सो व्हाट इज ऑपरेशन? द ऑपरेशन इज वन एडिशन, बट हाउ मेनी इंस्ट्रक्शंस? वी हैव सिक्स, सो दैट्स व्हाई वी हैव 74 ऑपरेशंस एंड 246 इंस्ट्रक्शंस, बिकॉज कॉपिंग इज वन इंस्ट्रक्शन। लेकिन कॉपिंग कहां से? बी से सी में, सी से बी में, बी से डी में, बी से ई में। तो जितना भी डेटा ट्रांसफर है, ये सब हम कहेंगे कि ऑपरेशन इज वन, बट द नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस आर मैनी। इस तरीके से 8085 की इंस्ट्रक्शंस को हमने 5 हिस्सों में डिवाइड किया। फर्स्ट इज डेटा ट्रांसफर और कॉपी, कि कहीं से कहीं भी डेटा हम ट्रांसफर कर लें। सेकेंड इंस्ट्रक्शन इज अर्थमेटिक ऑपरेशंस, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, ये सारे इंस्ट्रक्शन। लॉजिकल एंड बिट मैनिपुलेशन, एंड और, एक्सऑर, एक्सनोर, ये जितने भी लॉजिकल ऑपरेशंस हैं इनके। ब्रांचिंग, ब्रांचिंग मीन्स कि आप अब इस सीक्वेंस को मत फॉलो कीजिए, ब्रांच छोड़िए और दूसरी जगह से जाकर के प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कीजिए। जब हम इसको सब रूटीन्स बोलते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, तो उन इंस्ट्रक्शंस के लिए हम माइक्रोप्रोसेसर में ब्रांच यूज करते हैं। मशीन कंट्रोल्ड ऑपरेशंस भी होते हैं, फॉर एग्जांपल रीसेट इज देयर, और भी कई सारे हैं इसमें, हाल्ट इज देयर, स्टॉप इज देयर, ठीक है। तो ये सारे के सारे इंस्ट्रक्शंस। डेटा ट्रांसफर ऑपरेशंस, व्हाट ऑपरेशंस की बात कर रहा हूं मैं, इंस्ट्रक्शंस की बात नहीं कर रहा। तो कितने ऑपरेशंस हुए? 6। क्या? लोड ए 8 बिट नंबर इन ए रजिस्टर, किसी भी रजिस्टर में हम 8 बिट का नंबर स्टोर कर सकते हैं, डेटा स्टोर कर सकते हैं, एक ऑपरेशन। कॉपी, किसी दूसरे रजिस्टर से उस रजिस्टर में हम डेटा को कॉपी कर सकते हैं, मेमोरी से रजिस्टर में या रजिस्टर से मेमोरी में डेटा को कॉपी कर सकते हैं, हम इनपुट से, इनपुट आउटपुट पोर्ट से डेटा को कॉपी कर सकते हैं माइक्रोप्रोसेसर में, हम 16 बिट का नंबर रजिस्टर पेयर में लोड कर सकते हैं, या हम रजिस्टर पेयर से स्टैक मेमोरी में डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। तो ये 6 ऑपरेशंस हैं और इनकी बहुत सारी इंस्ट्रक्शंस हैं। ये डेटा ट्रांसफर की बात हुई। एग्जांपल ऑफ डेटा ट्रांसफर, एक इंस्ट्रक्शन है MBIB 4FH, इसका मतलब लोड ए 8 बिट नंबर 4F इन रजिस्टर B। तो ये MBIB, इसको बोलते हैं ऑपरेंड, कि मूव इमीडिएट B, सीधे सीधे B में जाकर के डेटा को स्टोर कर दो। डेटा क्या है? 4F। दूसरी इंस्ट्रक्शन क्या है? कॉपी फ्रॉम रजिस्टर बी टू ए, तो मूव फ्रॉम बी टू ए, बी रजिस्टर में जो 4 8 बिट का डेटा स्टोर था
उसको ए में कॉपी करो। एक इंस्ट्रक्शन है LXI, LXI मतलब लोड ए 16 बिट नंबर 2050 इन द रजिस्टर पेयर HL, मतलब ये 16 बिट का एक नंबर है, ये HL पेयर में हमें लोड करना है। तो क्योंकि 16 बिट का है इसलिए दो रजिस्टर चाहिए, तो हमने HL ना लिख करके खाली H लिखा है जो कोडिंग की है। कॉपी फ्रॉम रजिस्टर B टू मेमोरी एड्रेस 2050। तो अब हम ये जो B है, B में जो भी डेटा है वो मेमोरी में ट्रांसफर करेंगे। लेकिन ये मेमोरी का मतलब क्या है, इसका एड्रेस क्या है, क्योंकि मेमोरी तो बहुत बड़ी है, 64K की है, उसमें से जो 16 बिट का एड्रेस है वो बताएगा HL पेयर। HL पेयर में जो भी होगा, मान लो HL पेयर में 2050 है, तो यहां पर HL पेयर में 2050 स्टोर है, और यहां पर आपने इंस्ट्रक्शन दे दी कि मूव M टू B, तो B का डेटा 2050 जो मेमोरी लोकेशन है उसमें जाएगा। ठीक है, अब देखो, अब देखिए तो आपको करके दिखाता हूं। So I should go to new share and then this is my processor. ये अब मैं यहां पर लिख देता हूं, और यहां पर मैंने लिख दिया MBI B06, ठीक है। यहां हमारी एग्जीक्यूट हो गया प्रोग्राम, हाल्ट पर आ गया। मूव इमीडिएट बी, ये मैंने लिखा MBI B06। बी रजिस्टर कहां है हमारा, ये रहा 06 आ गया। अब मैं इस प्रोग्राम को और लिखता हूं, क्या MOVCB, है ना। अब ये जब मैं इस इंस्ट्रक्शन करूंगा तो बी में तो 06 ही रहेगा, ठीक है। चलो इस बी को भी मैं चेंज कर देता हूं, 07 कर दिया। अब आप यहां देखिए बी रजिस्टर में मेरा 06 है ना, तो ये 07 होगा जब ये इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगी। जैसे ही इसके बाद सी में, क्योंकि बी में चलो एक इंस्ट्रक्शन और बीच में लिख देते हैं, क्या लिखें, INR B। अब बी एक बढ़ेगा, फिर मैं जब वो बी बढ़ जाएगा, अब मैं उसको मूव सी बी कर देता हूं और यहां पर HFT कर देता हूं। इसका मतलब अब मैं इसको सबसे पहले मैं बी में 07 स्टोर करवाऊंगा, फिर बी को एक नंबर बढ़वाऊंगा, फिर मैं बी का डेटा सी में करवाऊंगा। यहां पर मैं देख लो कि बी में 6 है, लेकिन हम कह रहे हैं कि 7 होगा इस प्रोग्राम को एक्सिक्यूट करने के बाद। सी में फिर बी 7 के बाद 8 हो जाएगा, और फिर वो 8 सी में आ जाएगा। सो नाउ आई स्टार्ट, हाँ।
and then you start. Not equivalent. Now I will write a program. V में छह है, so I will write MVIB07H, है ना? A में सिक्स है, तो मैं लिख देता हूँ add B, okay, then move C. A, सम C में हो गया, एड फिर I N R C, then move D C, okay okay okay, I have written at wrong place because mnemonic it should be right here, M B I B 07. Add move C A, okay, I N R C, move D to C, okay, and then H L T, okay, add B is not written, maybe, so this instruction is MOB. So now I run.
I think there is some problem. This is not starting at 400 address. Okay. Why it is not starting? 400. Stop execution. Let me reopen the function. MBIB06. Can it execute? Yes. Sir, your screen is not visible. Okay, now I will see it, the screen. Yes. Here it is. So you can see that it is okay, so I will write here MBIB 07 07. A में कुछ नहीं है अभी,
then I will write MBIA06H. H needs next. Then add B. Then move C to A. And then I halt my program. So, ये program जो मैंने लिखा है, इसमें मैं सबसे पहले B register में Hello? Yes, sir. So MBI B 07, मतलब B जो यहाँ 06 है इसमें 07 स्टोर होगा, फिर A में भी 06 स्टोर हो जाएगा, उसके बाद B को A में जोड़ा जाएगा तो 12 हो जाएगा, 12 का मतलब है C, 0C A में स्टोर हो जाएगा, उसके बाद ये जो C में जो भी ए में डेटा आएगा तो वो सी में जाके स्टोर होगा, ये सब ये प्रोग्राम करेगा. सो नाउ आई एम रनिंग दिस प्रोग्राम. ये इस प्रोग्राम के साथ थोड़ा दिक्कत आ रही है. दिक्कत ये आ रही है कि ये एक बार ही एग्जीक्यूट करता है. ओके okay. चलिए मैं इसी सारे प्रोग्राम को कॉपी करके नीचे की लोकेशन पर ले आता हूँ. कंट्रोल सी और यहाँ पर ले आता हूँ. VIB Control C, Control B, Control C, Control B, MBIB. और यहाँ पर HLT. So now I start this program. Now it will start executing. थोड़ा स्पीड बढ़ा दी मैंने एग्जीक्यूशन की. Now you can see that B is 7 now, A is 6, A is added 6 plus 3, 13. Okay, 0D is basically 13, and that 0D is also copied to C register. अब अगर मैं इस प्रोग्राम को और ये मतलब इसी तरीके से प्रोग्राम लिखा जाएगा. सो नाउ दिस इज टू डेमोस्ट्रेट यू दैट हाउ माइक्रोप्रोसेसर वर्क्स. कि बी में 07 बी में स्टोर हुआ, 06 ए में स्टोर हुआ, एड इंस्ट्रक्शंस हो गई, ये दिखाने के लिए.
Now again to the presentation. मेरे ख्याल से time हो गया खत्म. Hello. हाँ यस सर, टाइम हो चुका है काफी लंबा, 2 घंटे हो चुके हैं. आपने काफी डिटेल में सब कुछ इंक्लूड कर दिया है. आप चाहें तो सर थोड़ा ब्रीफली इसको कर सकते हैं क्लोज. सर अगली बार जो मेरा है ना क्लास, जी जी, उसमें मैं इसको पूरा खत्म कर दूंगा, क्योंकि वो जो टॉपिक है वो आधे घंटे का ही है. जी जी जी, अच्छा रहेगा सर. सो देन आई विल कंटिन्यू इट फॉर 1 आवर, और उसमें हम प्रोग्राम चलाकर भी दिखा देंगे कि भाई ये कौन सा प्रोग्राम सॉफ्टवेयर में ऐसे चलेगा वैसे चलेगा. जी जी, सॉफ्टवेयर ऑपरेशंस विल बी देयर. आपसे जब बात हुई थी जी, हेलो. हाँ सर, मैं सुन पा रहा हूँ. हाँ तो सर, उसमें यही हुआ था कि हम लोग इसको, क्योंकि करंट टू वोल्टेज कन्वर्टर है, वोल्टेज टू करंट कन्वर्टर है, इट विल हार्डली टेक हाफ एन आवर. So I will continue this one to that session also.